My dear students, I am Professor C.P. Singh. I shall discuss in this lecture two maxims. First, equity looks on that as done which ought to have been done. And second, equity looks to the intent rather than to the form. So first, students, first maxim is equity looks on that as done which ought to have been done. It is based on Latin maxim Equitas factum habet quod feri apartuit. इसका मतलब है कि इक्विटी यदि किसी व्यक्ति पर कुछ करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपता है तो उसे पूरा हुआ मान लेता है. इट्स मीनिंग इज एज बिटवीन टू persons वेयर वन ऑफ देम हैज incurred एन ऑब्लिगेशन एंड अंडरटेकन अपॉन हिमसेल्फ टू डू समथिंग फॉर द अदर. Equity code looks on it as done and as producing the same results as if the obligation or undertaking had been actually performed. Equity treats a contract to do a thing as if the thing were already done, though only in favor of the persons entitled to enforce the contract specifically and not in favor of volunteers. In other words, as the consequences and incidents of the subject matter of contract, it will be treated as if the final acts anticipated and contemplated by the parties have been carried out in the same manner as they are to have been and not as they might have been carried out. Equity acts on the conscience of a person. What one has undertaken to do, binding in conscience, are to be done, and equity codes therefore look to the acts of the person bound by his conscience and interpret and construe them in such way that they amount to what are to be done. It means equity code यदि किसी व्यक्ति पर कुछ करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी या कोई दायित्व सौंपता है तो उसे पूरा हुआ मान लेता है. इक्विटी कॉन्सेंस की कोड के रूप में कार्य करती है और यह अपेक्षा भी करती है कि जहां किसी व्यक्ति पर कोई कार्य करने का दायित्व आ गया है उसे उसने कर दिया है. ये जो है एप्लीकेशन एंड केसेस, अ पर्सन हु इंटर्स इनटू पोजेशन ऑफ लैंड अंडर स्पेसिफिकली इनफोर्सिबल एग्रीमेंट फॉर से लीज इज रिगार्डेड इन एनी कोर्ट हैविंग ज्यूरिडिक्शन टू इनफोर्स इट एज बीइंग इन द सेम पोजीशन एज बिटवीन हिमसेल्फ and the other party to the agreement as if the lease had actually been granted to him. In the same way, A by his will leaves ₹50,000 to T upon trust to purchase land for the use of P. T does not purchase land and P by the time dies leaving all immovables to X and the rest of his property to Y, who should get the amount of 50,000, X or Y. Y said he is entitled to money as he has remained. So X said he is entitled to the amount because it was
earmarked for the purchase of land, had he not omitted his duty of purchasing the land, and money would have been in form of land. Equity in such cases would definitely regarded the purchase of land, which ought to have been made as made, and earmarked and impressed upon the fund the character and all incidents of the land. The money would thus go X and not to Y, as they would be treated as land. The working of this maxim can be seen in doctrine of conversion, executory contract, and doctrine of part performance. Doctrine of conversion, इसके अनुसार जब कोई विल लिखने वाला व्यक्ति विल के द्वारा ये चाहता है कि उसकी मृत्यु पर भूमि विशेष को बेचकर प्राप्त धनराशि को A को दे दिया जाए, ऐसी परिस्थिति में जब उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसे उसी दिन से माना जाता है कि वो जमीन धनराशि में परिवर्तित हो गई है। पार्ट परफॉर्मेंस, साधारणतः अनरिटन कॉन्ट्रैक्ट द्वारा भूमि का हस्तांतरण वैध नहीं होता है, परंतु यदि संविदा हो जाने के बाद एक पार्टी अपनी संविदा के अनुसार अपने का भाग का पालन कर लिया है तो इक्विटी उसे रिमेडी प्रदान करती है, चाहे फॉर्मेलिटी पूरी हो या न हो। एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट के मामले में भी जो है इसे जो है अप्लाई किया माना जाता है। एग्जीक्यूटरी मतलब फ्यूचर में जो पूरे होने हैं कॉन्ट्रैक्ट। इंडियन लॉ में ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी की सेक्शन पार्ट परफॉर्मेंस जब भी हमने बताया कि वहां अप्लाई होता है। इसके अलावा धारा 40 में इसका एक इलस्ट्रेशन दिया हुआ है, जिसके अनुसार ए सुल्तानपुर के फार्म के विक्रय की बी से कॉन्ट्रैक्ट करता है। संविदा में प्रवर्तन में रहते हुए भी वह सुल्तानपुर के फार्म का विक्रय सी के हाथ कर देता है, जिसे संविदा की सूचना है। बी संविदा का प्रवर्तन ए और सी दोनों के विरुद्ध समान रूप से करा सकता है। इंडियन ट्रस्ट एक्ट की सेक्शन 91 के अनुसार संपत्ति का क्रेता जिसको उसकी संपत्ति के संबंध में की गई पूर्व संविदा की सूचना है, उसे उस व्यक्ति को अन्वयाश्रित न्यास माना जाएगा जिसने उस संपत्ति को लेना स्वीकार किया था। नेक्स्ट मैक्सिम है, इक्विटी लुक्स टू द इंटेंट रैदर देन टू द फॉर्म। इट एज सीन बिफोर कॉमन लॉ वाज वेरी रिजिड एंड इनफ्लेक्सिबल। It could not respond favorably to the demands of the time. In respect of acquisition and transfer of property, it regarded the form of a transaction to be more important than its substance. Moreover, it expected the contracting parties to rigidly observe their agreements and to perform their stipulation to the very letter. Of every promise of our agreement. Common law thus was more fond of mere technicalities, but as expressed by Romilly M.R. in Parkinson case, courts of equity make a distinction in all cases between that which is matter of substance and that which is matter of form. And if they found that by insisting on the form, substance will be defeated, they hold it to be inequitable to allow person to insist on such form and thereby defeat substance. Equity thus looks to the spirit and not to the letter. It looks to the intention of the parties and not to the words, and it looks to the realities rather than to mere appearances. Instead of swimming on the surface of mere form, it penetrates through the external form of a transaction to discern and decide the real intention of the party. Because the external form of transaction cannot be allowed to conceal or throw a cloak on the real object, purpose, and consequences of transaction.
इसका मतलब यह है कि जो साम्य है प्रारूप पर नहीं आशय पर विचार करता है। साम्य विधि के भावनात्मक विचारों पर ध्यान देती है, न कि उसको प्रकट किए गए शब्दों पर। जो शब्द प्रकट किए जाते हैं वो इतने महत्व नहीं रखते जितने कि उनके आशय। साम्य आशय को ही प्रभाव में लाना चाहता है यदि उसे ऐसा करने से वीर द्वारा स्पष्ट रूप से मना न किया गया हो। इन केस ऑफ सेल ऑफ लैंड इफ द अ पार्टी फेल्स टू कंप्लीट इट विद इन द टाइम फिक्स्ड फॉर इट ही इज एट कॉमन लॉ इन ब्रीच ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट बट इक्विटी डिड नॉट टेक दिस रिजिड एटीट्यूड इट अलाउड रीजनेबल टाइम टू पार्टी कंसर्न टू कंप्लीट इट मोर ओवर इन केसेज ऑफ कंस्ट्रक्शन एंड इन्फोर्समेंट ऑफ एग्रीमेंट इक्विटी डिड नॉट गिव अनड्यू इम्पॉर्टेंस टू इट्स नेगेटिव साइड बट लुक्ड थ्रू द डॉक्यूमेंट टू फाइंड आउट इट्स रियल सब्सटेंस एंड इंटेंट अनलाइक कॉमन लॉ इक्विटी वॉज नॉट इम्प्रेस्ड बाई मियर फॉर्म एंड टेक्निकलिटीज एंड अवॉइडेड सर्क्यूटिटी ऑफ एक्शन दस ट्रांजेक्शन विच कुड लॉफुली हैव बीन इफेक्टेड बाई टू आर मोर सेपरेट ट्रांजेक्शन वॉज हेल्ड बाई द इक्विटी टू बी वैलिड दो इट वॉज अनऑथराइज द मैगजीन देयर फोर कंटेन्स इन इट सेल्फ द इक्विटेबल रूल ऑफ कंस्ट्रक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट्स अप्लीकेशन एंड वर्किंग ऑफ दिस मैगजीन कैन वेल बी एग्जामिन्ड फ्रॉम द फॉलोइंग इंस्टांसेस रिलीफ अगेंस्ट पेनल्टीज एंड फॉरफीचर रिलीफ इन रिगार्ड टू प्रिकेटरी ट्रस्ट रिलीफ इन रिगार्ड टू मॉर्गेजेस द डॉक्ट्रिन ऑफ इक्विटी ऑफ रिडेम्पशन एंड डॉक्ट्रिन ऑफ क्लॉज ऑन रिडेम्पशन एटीट्यूड इन रिगार्ड ऑफ इंस्टीट्यूट ऑफ फ्रॉड्स ये जो है जो मैक्सिम है अगेंस्ट पेनल्टीज एंड फॉरफीचर ये संविदा में संविदा भंग होने पर किसी पेनल्टी की बात की गई है तो उसे इक्विटी कोड निरस्त कर देता है क्योंकि पेनल्टी जो है अंतःकरण के विरुद्ध होती है। उसी तरीके से जो फॉरफीचर के केसेज में यदि पट्टे की संविदा में शर्त हो कि एक किस्त का भुगतान न होने पर पट्टा जब्त हो जाएगा लीज जब्त हो जाएगा तो इक्विटी से अनरिजनेबल मानते हुए निरस्त कर देता है। प्रिकेटरी ट्रस्ट जो होते हैं इसमें स्पष्ट रूप से म्यास की उत्पत्ति नहीं है कि वह शब्दों द्वारा व्यक्त किया जाता है जैसे मैं अनुसंज्ञा करता हूं मेरी इच्छा है इत्यादि इसे भी साम्य जो है इक्विटी अभिव्यक्त न्यास मान लेता है। बंधक मोचन का जो इक्विटेबल राइट है मॉर्गेज रिडीम करने सामान्यतः मॉर्गेज मनी का भुगतान न होने पर कॉमन लॉ में मॉर्गेजी निरपेक्ष सत्व प्राप्त कर लेता था लेकिन इक्विटी ने मॉर्गेजर के आशय पर विचार करते हुए नियम प्रतिपादित किया कि एक बार बंधक सदैव बंधक वंस मॉर्गेज ऑलवेज बंधक ऑलवेज मॉर्गेज समय बीत जाने पर उसे छुड़ा सकता है। भारतीय विधि में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की सेक्शन 74 में जो पेनाल्टी से संबंधित प्रावधान है उसमें इस मैगजीन को यूज किया गया है समाहित किया गया है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी की सेक्शन 114 एवं वन धारा 114A में जो फॉरफीचर के विरुद्ध रिलीफ का प्रावधान है इसके अलावा सेक्शन 60 में मॉर्गेजर के इक्विटेबल राइट्स का बारे में प्रावधान किया गया है। थैंक यू वेरी मच।